My name is David and I am a professional mountain biker. I ride for Hero Action Team. I am 2 times MTB Shimla champion और मैं पिछले 3 दिनों से हीरो की ब्रांड न्यू बाइक ऑक्टेन कैस्पियन चला रहा हूँ। जो कैस्पियन की फ्रेम है ये अलॉय फ्रेम है, जिस वजह से जो बाइक है काफ़ी लाइट वेट है। और जो इसमें गियर्स लगे हैं, इसमें 21 शिमानो गियर्स लगे हुए हैं, जिसमें कि रैपिड फायर शिफ्टर्स हैं। इसमें जो टायर्स है वो कैंडा के 8 ब्लॉक्स टायर्स लगे हुए हैं, जिसकी ग्रिप्स बहुत ही अच्छी है और एट द सेम टाइम ये बहुत ही फास्ट है। और जो इस बाइक में सैडल है वो बहुत ही कंफर्टेबल और गुड लुकिंग सैडल है, जो कि लॉन्ग राइड्स के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है। आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट बाइक इन दिस प्राइस रेंज।